हेलो हेलो एवरीवन। वेलकम टू आवर चैनल। सो टुडे आज हम जिस स्टॉक के बारे में बात करने वाले हैं, दिस नेम ऑफ दिस स्टॉक इज कॉल्ड सीका इंटरप्लांट सिस्टम। सो दिस इज बेसिकली अ डिफेंस प्ले। सो एज यू नो राइट, सो डिफेंस सेक्टर में काफ़ी फ्रॉम गवर्नमेंट एज वेल एज फ्रॉम ओवरऑल परस्पेक्टिव राइट, डिफेंस में बहुत सारा इन्वेस्टमेंट हो रहा है और ये बढ़ते ही जाएगा। एंड दिस थीम इज़ नॉट गोइंग टू बी 1 or 2 year, इट्स गोइंग टू बी डिकेडल थीम। तो इसमें एक स्टॉक इसमें काफ़ी सारे स्टॉक्स हैं, बट टुडे आज हम एक ही स्टॉक पे बात करेंगे जिसका नाम है सिका इंटरप्लांट। ये ज़्यादा पॉपुलर स्टॉक नहीं है, इवन ऑन दी योर ऑनलाइन ब्रोकरेज अकाउंट्स राइट। इसमें ब्रोकर इज़ नॉट गिविंग यू मार्जिन एज वेल। सो दिस इज़ नॉट अ एनी रिकमेंडेशन, दिस इज़ जस्ट फॉर एजुकेशनल पर्पज आई एम गोइंग टू डिस्कस दिस स्टॉक। सो ये आपको इसमें थोड़ा इंसाइट मिलेगा कि ये कंपनी क्या करती है और इसके फंडामेंटल्स क्या है। सो लेट्स स्टार्ट। सो जैसे हियर, सो दिस इज़ मेनली फोकस ऑन प्रोवाइडिंग प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज, बेसिकली एरोस्पेस एंड डिफेंस स्पेस को कैटर करती है। तो जिसमें काफ़ी अभी उसमें इन्वेस्टमेंट आ रहा है डिफेंस में, एरोस्पेस में। एक स्टॉक है जेन टेक्नोलॉजीज का, बल्कि उसके बारे में हम लोग सेपरेट वीडियो बनाएंगे। तो आप देखोगे इसके मार्केट कैप है करीबन 1700 करोड़ का, जो ज़्यादा नहीं है। पी थोड़ा वैल्यूशन हाई है, 66 टाइम्स पे ट्रेड कर रहा है। काफ़ी आप जानते होंगे डिफेंस में अभी काफ़ी रनअप आ चुका है। एंड ये भी स्टॉक का करीबन एक महीने में 20 to 25% बढ़ गया है। तो इसका अभी करीबन प्राइस चल रहा है 800 रुपये। एंड फंडामेंटल्स ठीक लग रहे, काफ़ी ठीक है। आर ओ सी अराउंड 29%, रिटर्न ऑन इक्विटी इज़ अराउंड 22%, राइट। सो ये आप आपके वॉच लिस्ट पे रख सकते हैं। एंड हु नोज इफ द मार्केट इज, इफ मार्केट रिमेन स्ट्रॉन्ग राइट, एंड डिफेंस में काफ़ी इन्फ्लूज आ रहा है राइट, इवन सेक्टोरल थीम्स में काफ़ी लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो दिस स्टॉक कैन easily, I mean in 1 or 2 years right, maybe 2 years or 3 years, it can double right, if you look at their order flows are also strong। तो कंपनी में कोई डेट नहीं है। क्वार्टरली जो रिजल्ट्स आए रिसेंटली वो भी काफ़ी अच्छे हैं। तो अभी इसमें देखते हैं हम लोग इसका जो रिजल्ट्स आ रहे हैं राइट, क्वार्टरली, ईयर ऑन ईयर इफ़ यू लुक एट दैट रिजल्ट्स राइट, अराउंड, और या रिजल्ट्स भी काफ़ी अच्छे हैं। ऑलमोस्ट अभी 25 करोड़ का प्रॉफिट इसने रिकॉर्ड किया है। एंड कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ देखेंगे 10 ईयर्स का, अराउंड 32% ग्रोथ दिखा है प्रॉफिट ईयर ऑन। स्टॉक प्राइस का CAGR देखेंगे तो 10 ईयर्स 40% दिया है, जो बल्कि काफ़ी अच्छे है। एंड इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न्स देखेंगे तो प्रमोटर्स हैव अराउंड मोर देन 70%, विच इज़ गुड। सो प्रमोटर एज स्किन इन द गेम। और एक एफ आई एस है रीमो कैपिटल, इसका 2.82 का स्टेक है। सो दिस एफ आई इज़ वेल नोन फॉर इन्वेस्टिंग इन इंडियन इक्विटीज़। एंड द पब्लिक पार्टिसिपेशन इसमें अराउंड 25% पब्लिक का है। तो ये इफ़ यू लुक एट फ्रॉम द डिफेंस परस्पेक्टिव राइट, these stocks look good right, so I would suggest you just to keep this stock on your watch list। and ये रिजल्ट्स भी अच्छे दे रहे, तो ये आप देख सकते हैं स्टॉक एज अ इन्वेस्टमेंट परस्पेक्टिव। बट दिस इज़ नॉट अ रिकमेंडेशन, डू योर ओन रिसर्च, दिस इज़ जस्ट फॉर एजुकेशनल पर्पस। ओके, so thank you guys, thanks for watching this video। if you like it please like it, share it and subscribe it। and please comment में लिखे how did you find this video। and अभी काफ़ी हम लोग रिसर्च कर रहे हैं, हमारी टीम काफ़ी रिसर्च कर रही है। एंड वी आर गोइंग टू ब्रिंग मोर सच आइडियाज़ so that our whole investment community right, that can be, they will have a good insights how to find out stock। and also we are going to create one separate video how to construct your portfolio। so उसकी details भी मैं comment section में I will mention it। okay, thank you guys, thanks for your time।